किसी के गुलाब सीने से लगाती है, किसी को उसके कांटे भी चुभाती है। किसी के गुलाब सीने से लगाती है, किसी को उसके कांटे भी चुभाती है। इश्क के दरिया में कश्ती लिए फिरती है, इश्क के दरिया में कश्ती लिए फिरती है, किसी को मझधार में भी डुबाती है। अगर दो लोग रिलेशन में होते हैं, उनमें से एक होता है बहुत, इट्स अ बिट, मतलब नॉर्मली नहीं होता बट इट्स अ रेयर ओकेजन, वन ऑफ द लवर्स इज मेंटली चैलेंज्ड, वन ऑफ द लवर्स और द बिलवड इज मेंटली चैलेंज्ड, तो उसको हमेशा ये डर रहता है कि मेरे आसपास जितने भी लोग हैं, मेरे फैमिली के मेंबर्स हैं, मेरे दोस्त हैं, वो सब मुझसे धीरे धीरे दूर जा रहे हैं। उसका एक ही होप होता है, हिज और हर लवर। सो कहीं वो भी दूर चले ना जाए, उसी पर बेस्ड है ये, दिस थीम इज बेस्ड ऑन दैट, कि तुम मेरे होकर रहोगे ना, माना के मोहब्बत बेपरवाह है तुमसे, माना कि मोहब्बत बेपरवाह है तुमसे, पर ये दुनिया ना जरा सी जालिम है, हमारे मोहब्बत के खातिर जमाने के जुल्म सहोगे ना, बोलो तुम मेरे होकर रहोगे ना। है ये बात भी सही कि इश्क इतना आसान नहीं, खौलता आग है जिसमें डूब कर जाना है, हाँ पता है ये आग मुझे राख कर देगा, तुम जमीन बनो बस तुम में सिमट जाना है। जिंदगी के राह में हमराही तो बहुत मिले, यहां दो शब्द आते हैं, हमराही और हमसफर। हमराही इज वन हु वॉक्स फॉर अ शॉर्ट पाथ, हमसफर इज हु वॉक्स फॉर द लाइफ टाइम। जिंदगी के राह में हमराही तो बहुत मिले, एक हमसफर मैंने तुम में देखा है, वक्त के दौर में सब आगे बढ़ते गए, एक हम कदम मैंने तुम में देखा है। मुश्किलात तो लाजमी होंगे इस सफ़र में, मुश्किलात तो लाजमी होंगे इस सफ़र में, अपनी आखिरी सांस मेरे साथ भरोगे ना, बोलो तुम मेरे होकर रहोगे ना। यहाँ से ही डिस्क्राइब्स हिमसेल्फ व्हाट ही इज, मासूम नहीं हूँ पर नादान मुझे कह सकते हो, उम्मीद है मेरे परेशानियों को थोड़ा सह सकते हो, हाँ तंग तो मेरे खुराफातों से ज़रूर होगे मगर, मुझे प्यार से सहला के शायद मेरे साथ रह सकते हो। कभी जताया नहीं पर अब मैं थोड़ा डरने लगा हूँ, रातों में खोए हुए सुबह तक जगने लगा हूँ, भले मुस्कुराहट का नकाब बखूबी पहन लेता हूँ, भले मुस्कुराहट का नकाब बखूबी पहन लेता हूँ, अंदर ही अंदर मैं शायद मरने लगा हूँ। मैं जो कभी डरा हाथ थाम कर, मैं जो कभी डरा हाथ थाम कर, मैं हूं ना कहोगे ना, बोलो तुम मेरे होकर रहोगे ना। यहां से वो अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करता है, दिस इज वेयर द प्रॉब्लम स्टार्ट्स, अगले पंक्ति से। पता नहीं क्यों लोगों के साथ हंसते हंसाते वो अचानक मुझ पर हंसने लगे हैं, वजह जब जानना चाहा उस मखौल का, मखौल इज मजाक, मतलब फन करते हैं, वजह जब जानना चाहा उस मखौल का, जुबां के ताले सारे कसने लगे हैं। मैंने हरकतों को बहुत सुधारा है, किसी को परेशान भी नहीं करता, पर मेरे दुख के आंसू सिर्फ मैं रोता हूँ, मेरे लिए कोई आहें नहीं भरता। जिस्मानी जख्म से परे मेरे रूहानी तलब पर, जिस्मानी जख्म से परे मेरे रूहानी तलब पर, किसी फरिश्ते का मरहम बनोगे ना, बोलो तुम मेरे होकर रहोगे ना। एंड दिस इज द लास्ट फेज, दिस इज द लास्ट फेज, कि आज जिंदा तो जरूर हूं मैं पर शायद जिंदगी छूट गई, दिल तो आज भी धड़कता है पर शायद दिल्लगी टूट गई। आबे समुंदर की भरमार है चारों तरफ, आबे समुंदर इज वाटर विच इज नेसेसरी, आबे समुंदर की भरमार है चारों तरफ पर अब जैसे तिश्नगी मुझसे रूठ गई, तिश्नगी इज प्यास, थर्स्टी, सो ही इज हैविंग अ सोर्स ऑफ वाटर बट द थर्स्ट हैज लेफ्ट हिम। सच कहूं तुम्हें देख कर ना मुस्कुराता हूं मैं, तुम्हारे लब सुनकर हर पहर खुद को बहलाता हूं मैं, पर जब रात आती है एक
कोने में अकेले बैठकर तुम्हें खोने से बहुत घबराता हूँ मैं। कहीं बीच सफ़र में मेरा हाथ छोड़ तो नहीं दोगे? खूबसूरत ख्वाब जो देखे थे उन्हें तोड़ तो नहीं दोगे? मेरे बगीचे में गुलाब की कुछ कलियाँ खिल रही हैं, मेरे बगीचे में गुलाब की कुछ कलियाँ खिल रही हैं, खिलकर फूल बनने से पहले उन्हें मरोड़ तो नहीं दोगे? आज मैं मौजूद ना सही, मेरी एहसास तुम में बाकी है। आज मैं मौजूद ना सही, मेरी एहसास तुम में बाकी है। तुम्हारी सांसें चल रही है ना, मेरे लिए उतना काफ़ी है। मैंने उम्मीद नहीं छोड़ी, बस हार गया खुद से। मैंने उम्मीद नहीं छोड़ी, बस हार गया खुद से। मेरी ये दास्तान दुनिया से कहोगे ना? मेरे ना होने के बावजूद भी बोलो तुम मेरे होकर रहोगे ना? इफ द टाइम अलाउस। ओके, सो इस पोएट्री के लिए मुझे बहुत प्यार मिला है, बहुत सपोर्ट मिला है, लोगों को काफ़ी पसंद भी आया है। सम ऑफ यू माइट हैव गेस्ड इट, किसी शायर का प्यार मत बनना। सो जनरली लोग ये चाहते हैं, पीपल डू डिज़ायर कि हमारे लाइफ में कोई ऐसा हो जो मेरे ब्यूटी के बारे में कुछ लिखे, मेरे होशो हवास के बारे में कुछ लिखे, मेरे तौर तरीकों के बारे में कुछ लिखे। सो दे डिज़ायर अ पोएट और अ पोएटिस, बट आई मेरे पेशकश में ये है कि क्यों एक शायर का प्यार नहीं बनना चाहिए। तो ये कविता कुछ ऐसी है कि मुलाजिम नहीं है अगर आपको किसी के ख्वाबों से पन्नों पर उतरना, तो ज़िंदगी में लाख गुनाह करना पर किसी शायर का प्यार मत बनना। कि वो शायरी लिखने बैठेगा आप ख्वाबों में उतर जाओगे, वो अल्फाज बिखेरेगा आप नज़मों को उठाओगे, उसके नज़मों के एहसास में आप इस कदर खूबसूरत बन जाओगे, शीशे में खुद की तस्वीर देखकर आप खुद शर्मा जाओगे। कि वो आपके नायाब हंसी को खिलता चांद बना देगा और आपके चेहरे की रूहानियत को भरे आसमान में सजा देगा, कि जब देखे आसमान की तरफ कोई राहगीर तो उसे भी आपको पाने की चाहत होगी, ये सरफिरा शायर आपको अपनी सबसे कीमती अमानत बना देगा। लाजमी नहीं है अगर आपको उस चांद से भी नायाब बनना, तो ज़िंदगी में लाख गुनाह करना पर किसी शायर का प्यार मत बनना। वक्त बेवक्त आपकी आशिकी में वो दुनिया का हर सितम भूल जाएगा, आंखें मूंद कर तलाशे किस्मत में उसे आप ही का चेहरा नजर आएगा, खुदा के अजान को पढ़ने से पहले वो आपका हाथ थामना चाहेगा और उसी खुदा की कसम वो जिंदगी भर साथ निभाएगा। उसके नज़मों में आपकी खूबसूरती कोहिनूर जैसे चमकती है, उन नज़मों को पढ़ के हर बार उसके आंखों में एक अलग खुशी दमकती है, अगर उसकी माने तो आपके जुल्फों के साये में कोई बिना शराब के मदहोश हो जाए, अगर उसकी सुने तो आपके मुस्कान से निकली खुशी से खुद खुशी भी बेहोश हो जाए। तैयार नहीं है अगर आप किसी के लिए अजान से भी ज़्यादा पाक बनना, तो ज़िंदगी में लाख गुनाह करना पर किसी शायर का प्यार मत बनना। वो बैर करेगा खुदा से कि वो तेरे हर ख्वाब मुकम्मल कर दे, दे दे उसे तेरे सारे गम, तेरी झोली खुशियों से भर दे, इरादा तो नहीं था परवरदिगार से दुश्मनी मोल लेने का, इरादा तो नहीं था परवरदिगार से दुश्मनी मोल लेने का, जुबां पर ये दुआ था कि वो तेरी ख्वाहिश मुकम्मल कर दे। इश्क इस हद तक उसे जार जार करेगा, इट विल मेक हिम यू नो फॉल डीपली इन लव, शट डाउन। इश्क इस हद तक उसे जार जार करेगा, हर लफ्ज में वो आपकी नुमाइश बार बार करेगा, जमाने का खौफ नहीं है उसे, वो हाले दिल बयान सरे आम करेगा, उसके इश्क के गवाह वो जमाने आवाम करेगा। जमाने आवाम इज जनरल पब्लिक। ओके, सो यहां तक ये सफर था कि अगर शायर हो तो क्या करेगा, यहां से सफर जो है क्यों शायर को नहीं लाना चाहिए। हाँ,
हाँ अगर किसी शायर से दिल लगाया है तो ज़रा संभल के आशिकी कीजिएगा, उसने जो भरोसा आप में पाला है उसे कभी बिखरने मत दीजिएगा। मानता हूँ वो सरफिरा है, नज़मों के सहारे पन्नों पर पेश कर देगा, उसे दिल्लगी छोड़कर बेरुखी पे उतरने को मत दीजिएगा। जितनी शिद्दत से मोहब्बत करी है नफ़रत करने को मजबूर मत करना, दिल लगाने की चाह नहीं है तो ना सही, धोखे से दिल चूर मत करना। शायर का दिल भी एक कोरा कागज़ है, कोरा ही रहने को छोड़ दो। रेख्ता की स्याही से उस तस्वीर को गम के हाथों मंसूर मत करना। रेख्ता का एक और मीनिंग होता है धोखा। तो मोहतरमा, अगर कोई शायर है नज़रों में तो उसे नज़र में ही रहने दो। उसके नज़मों के रूहानी एहसास में खुद को फनाह करना, शायरी के इस दुनिया से बेरख्त और बेखौफ बिना किसी डर के, शायरी के इस दुनिया से बेरख्त और बेखौफ तुम अपनी आज़ाद सांसें भरना। वो शायर तुम्हें शायरी के अंदर खुदा से छीन कर दिल में बसा लेगा। मोहब्बत के इस ख्याल सिर से लाजमी है तुम्हारा भी डरना, तो ज़िंदगी में लाख गुनाह करना पर किसी शायर का प्यार मत बनना।